तमाम साउंड्स आपको बताई थी ए से लेके जेड तक ऐप का। सो अब उसमें एक वीडियो मैंने बनाई थी वी और डब्ल्यू में क्या फ़र्क है, व और वा, व वा। आज मैं आपको फ़र्क बताऊंगी लेटर ए और लेटर ई के साउंड में। बहुत कंफ्यूजिंग है, इसको गौर से देखिएगा और प्लीज़ इसको मेरे साथ साथ प्रैक्टिस कीजिएगा। ये जानना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज़ हम मिस प्रोनाउंस, मिस स्पेल, मिस अंडरस्टैंड कर सकते हैं काफ़ी सारे वर्ड्स को। जब तक आपकी प्रोनाउंसिएशन ठीक नहीं होगी, आपकी बच्चों की भी ठीक नहीं होगी। सो अब आपने मेरे साथ प्रैक्टिस करनी है। मैं आपको दोनों लेटर्स पहले दिखा दूं और फिर उनकी साउंड बता दूं। देखिए, दिस इज द लेटर ए। इसकी साउंड ऐसे मेरी तरह मुंह खोलिए, पूरा जबड़ा ए ए। ये देखिए, मैं साइड में मुड़ती हूँ और मेरा मुंह देखिए, आपका जबड़ा ऐसे होना चाहिए ए ए। मेरी जबान यहाँ है, मुंह पूरा खुला हुआ है ए ए। ये देखिए मेरा हाथ ए ए। अब हम देखते हैं ई। ई की क्या साउंड होती है। अब आपने फुल नहीं तो एक क्वार्टर आपने इसका खोलना है, जबड़ा अपना जॉ, और फिर ई साउंड, ए साउंड निकालें। ए आ आ ए ए आ आ ए आ। ये देखें, दोनों का फर्क बता देती हूँ। आ और छोटी साउंड ए। ठीक है, अब ये दोनों साथ हैं। जब मैं यूं करूंगी तो इसका मतलब है आ, पूरा आपने मुंह खोलना है। जब यूं करूंगी तो ए, आधा मुंह खोलना है। ठीक है, आ ए आ ए आ ए आ ए आ ए आ ए। अब हम कुछ वर्ड्स की प्रैक्टिस करेंगे जिनमें बाकी वर्ड सेम होंगे, सिर्फ ए और ई का फर्क होगा, ताकि आपको प्रैक्टिस आ जाए। इससे पहले मैं आपको बता दूं शॉर्ट वॉल और लॉन्ग वॉल क्या होता है। ये जो है दोनों शॉर्ट वॉल साउंड्स हैं, मतलब ये फौरन से शॉर्ट वॉल बोलते हैं जिसको हम चुटकी के साथ साउंड को अटर कर लें। लॉन्ग नहीं है, लॉन्ग जैसे होता है ऊ साउंड, अगर डबल ओ आ जाए बूट्स तो वो ऊ साउंड हो जाती है। ये स्मॉल वॉल साउंड है ए। ठीक है, सो हम अब इसकी प्रैक्टिस करते हैं। अब जैसे सिंपल सा एक वर्ड मैं आपके सामने रखती हूँ, आपको सही नजर आ रहा है। ये देखिए, एक्स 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 एक्स। अब इसमें ना दरमियान वाला वर्ड मैं चेंज कर दूंगी, एक दफा ए रखूंगी, एक दफा ई। ये देखें, अगर ए दरमियान में आ जाए तो क्या हो जाएगा, एट मैट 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 ए मैट। अब ये स्मॉल साउंड ई साउंड है ए, थोड़ा मुंह खोलना है। मेट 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 मैट मेट। आई मेट हिम yesterday, वी आर सिटिंग ऑन अ मैट ए। ठीक है, अब एक और हम फैन और पेन की भी एक्टिविटी कर लेते हैं जल्दी से। ये देखें, ये फन, अगर दरमियान में हम ए रखेंगे जिसकी साउंड आ हो जाएगी। अब इसके आपने पूरा मुंह खोल के फैन एन आ एन फैन। अब ई रखें तो कैसे हो जाएगा, पेन पेन ए इन पेन ए पेन पेन ए। सो इस तरह से आप प्रैक्टिस करें घर में। जितने भी वर्ड्स हैं जिसमें ए और ई हैं, दोनों को हटा हटा के ए में फुल मुंह खोलना है और ई में छोटा ए ए ए ए। थैंक यू सो मच।